अगर आपको सूखी खांसी की प्रॉब्लम हो रही है, रात के समय में बहुत ज़्यादा सूखी खांसी हो रही है, तो ऐसी स्थिति में आप डल्कामारा और ब्रायोनिया का कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। दोनों मेडिसिन्स को 200 पोटेंसी में आप मिक्स कर लीजिएगा और दोनों मेडिसिन्स को मिक्स करने के बाद में हर 15 मिनट पर उसकी 4-4 ड्रॉप्स आप अपनी डायरेक्ट टंग पर ले लें और आप अच्छे तरीके से सूखी खांसी जो रात में मरीजों को हो रही है, आप उससे छुटकारा पा सकते हैं। आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और किसी भी प्रकार की मेडिसिन खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपने कई अदर मेडिसिनल सिस्टम की दवाइयाँ खा ली, घरेलू उपाय भी अपना लिए, आयुर्वेदिक दवाइयाँ भी खा ली, एलोपैथिक दवाइयाँ भी खा ली, लेकिन अगर आपको रिलीफ नहीं मिल रहा है, तो आप डल्कामारा, ब्रायोनिया बहुत अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ ड्रोसेरा की 4 बूंद सुबह, 4 बूंद दोपहर, 4 बूंद शाम को आप लेंगे, तो आपकी सूखी खाँसी जो रात में आपको परेशान कर दी है, वो ठीक हो जाएगी। थैंक यू।